ये देख ले जी, ये मुकद्दस नूर बैठी हुई है और ये बैठी क्या कर रही है जी, ये यहाँ से ये तोतों को देख रही है बैठ बैठ के। वाह, इन्होंने इसको पालक डाली हुई है। और वो सामने देखो पिंजरे में कौन बैठा है, वो है फाफुल जवाहर। वो उस तरह पिंजरे में बैठी देख रही है तोतों को और वो सारे अपने अपने भागे हुए हैं। इधर बैठा हुआ है, कोई अंदर बैठा हुआ है, सारे छुपे हुए हैं। पहले ये पालक पे आ गए थे बहुत ज़्यादा, ये पालक डाली हुई है, इसको खाने के लिए आए थे। जैसे बच्चे अंदर आए हैं ये इधर हो गए। क्या कर रही हो मुकद्दस, क्या कर रही हो? हाँ, ये तोतों को देख रही है। अब ये सामने से दरवाज़ा है, ये फाफ इस तरफ है और वो उस तरफ है। ये लो भी अफाफ, आप क्या करने आए हो? Watching the parrots. Oh, watching the parrots from very near inside too. And they look very cute. I just wish I can hold them.